दिलारपुर के जंगल में एक सियार रहता था। उसे शराब पीने का बहुत शौक था। वह हमेशा नशे में धुत होकर लड़खड़ाते हुए जंगल में इधर उधर घूमता रहता। जंगल के जानवरों को गाली देता और उनसे झगड़ा करता। यदि कोई जानवर उसे समझाना चाहता तो उसका जवाब होता, तुम सब मुझे समझा रहे हो, चलो जाओ जाओ अपना काम करो। न आगे अड़ा न पीछे खड़ा, जो पी के पड़ा वो सबसे बड़ा। बेवड़े सियार के इस हरकत के वजह से जंगल का कोई भी जानवर उससे बात करना पसंद नहीं करता और सभी उससे दूरियां बनाकर ही रहते थे। एक दिन सारे जानवर सियार की शिकायत लेकर शेर के पास गए। महाराज, आपके राज्य में सब कुशल मंगल चल रहा है, सिवाय एक समस्या के। मेरे राज्य में ऐसी कौन सी समस्या है जिससे सारे जानवर इतने चिंतित हैं? वह अपना बेवड़ा शियार महाराज। बेवड़ा सियार? हाँ महाराज, वह शियार कोई काम धंधा तो करता नहीं, बस दिन भर शराब के नशे में टुन रहता है और हम सब जंगल के वासियों को गालियाँ बकता रहता है। यदि हम लोग उसे समझाने की कोशिश करते हैं तो हमारे साथ वो हाथापाई पर उतर आता है। हाँ महाराज, हमने उसे बहुत समझाने की कोशिश की, परंतु वह किसी की सुनता ही नहीं। महाराज, अगर उसे सुधारा नहीं गया तो हमारी आने वाली नस्लों पर इसका बहुत गलत प्रभाव पड़ेगा महाराज। कहाँ है सियार? बुलाओ उसे। शेर के आदेश पर सियार को बुलाया जाता है। सियार, सारे जानवरों की शिकायत है कि तुम शराब पी के सबसे झगड़ा करते हो। देखो, तुम्हारी वजह से हमारे जंगल का माहौल खराब हो रहा है। यदि तुमने शराब नहीं छोड़ी तो तुम्हें यह जंगल छोड़ना होगा। बोलो, क्या कहते हो तुम? महाराज, ये लोग क्या जाने शराब का स्वाद। यह सब नादान हैं जो हमारी शिकायत लेकर आपके पास आए हैं। इन्हें क्षमा करें महाराज। मैं तो कहता हूँ थोड़ा आप भी टेस्ट करो, बहुत मजा आता है महाराज। सियार के इस बात से शेर गुस्से से भर गया और फटकार लगाते हुए सियार को बोला, भाग जाओ मेरी नजरों के सामने से, और आज के बाद दोबारा इस जंगल में दिखा तो तुम्हारी खैर नहीं। शेर के इस फटकार से सियार डर जाता है और अपनी बाटली लिए वहां से दूसरे जंगल की ओर निकल पड़ता है। वहां से कुछ दूर जाकर सियार एक पेड़ के नीचे रुकता है और अपनी बाटली में बची कुछ शराबों को खत्म करता है। बाटली खत्म होते ही सियार अपनी आगे की यात्रा जारी रखता है। कुछ दूर और चलने के बाद उसे एक छोटा सा गांव दिखा। गांव को देख सियार बहुत खुश होता है। पता नहीं यह दूसरा जंगल अभी कितना दूर है। अब तो मैं थक भी गया हूँ और भूख भी लग रही है। क्यों ना इसी गांव में चलूं, वहाँ कहीं न कहीं शराब तो मिल ही जाएगा। ऐसा सोच सियार उस गांव की तरफ अपना रुख मोड़ लेता है। गांव में पहुंचकर सियार अपना व्यवस्था तजबीजना शुरू किया। जब वह एक घर के पास से गुजर रहा था तो वहां से उसे कुछ शराब की गंध महसूस हुई। लगता है इस घर में मेरी तलाश खत्म हो जाएगी, परंतु घर में घुसूं कैसे, कहीं लेने के देने न पड़ जाए। इधर सियार को डर भी लग रहा था, परंतु डर पर उसकी लालच हावी हो रही थी। वह हिम्मत बांध के दबे पाव घर के दरवाजे से झांक कर देखा तो वहाँ एक बुढ़िया गहरी नींद में सो रही थी और उसके सर के पास ही एक शराब की बाटली रखी हुई थी। मौका देखकर सियार अंदर गया और बाटली अपने मुंह में दबाया और गांव से बाहर निकल गया। बाहर निकलकर उसने बिना देर किए शराब पीनी शुरू कर दी। जल्दी ही उसने पूरी बाटली खत्म कर दी और नशे में धुत हो गया। अब उसे कहाँ जाना है यह भूल गया और लड़खड़ाते हुए वह जंगल में इधर उधर भटकने लगा। तभी उसे एक शेर दिखाई दिया। शेर को देखकर, हाँ, मालूम पड़ता है सामने कोई शेर दिखाई पड़ रहा है। आने दो शेर के बच्चे को, देख लूंगा। तब तक शेर उसके नजदीक आ जाता है। शेर ने उसे लड़खड़ाते हुए देखा तो गरज कर बोला, कौन है तू और यहाँ क्या कर रहा है बेवड़े? सियार ने हिम्मत करके जवाब दिया,
मैं जंगल का सबसे बहादुर सियार हूँ, मुझे कोई हरा नहीं सकता। अच्छा, ऐसी बात है तो आओ मुझसे मुकाबला करके देख लो। बेवड़ा सियार नशे में था और उसकी बुद्धि काम नहीं कर रही थी। उसने शेर की चुनौती स्वीकार कर ली। उसने शेर पर झपट्टा मारने की कोशिश की, लेकिन नशे के कारण वह ठीक से खड़ा भी नहीं हो पा रहा था। इतने में शेर ने उसे खींचकर एक जोरदार पंजा मारा और वह कुछ दूर जाकर गिरा। जमीन पर गिरते ही सियार की सारी नशा वहीं उतर गई। वह हक्का बक्का होकर शेर का ही मुंह देखता रह गया। अब उसे समझ में आ गया कि उसने कितनी बड़ी गलती कर दी है। फिर शेर ने उसे चेतावनी दी, अगर दोबारा यहाँ दिखे तो जान से मार दूंगा। इतना सुनते ही बेवड़ा सियार अपनी जान बचाकर वहाँ से भागा। भागते भागते सियार एक पेड़ के नीचे जाकर बैठा। अब उसे बहुत शर्मिंदगी महसूस हो रही थी। मेरी इस नशे की आदत ने आज मेरी जान खतरे में डाल दी। वह तो अच्छा हुआ कि उसने मेरी जान बख्श दी। अगर समय रहते मैंने इसे नहीं छोड़ा तो एक दिन मैं मारा जाऊंगा। आज से मैं शराब को हाथ नहीं लगाऊंगा। उस दिन के बाद से बेवड़ा सियार ने शराब पीना छोड़ दिया। उसने अपनी गलती से सबक लिया और जंगल के जानवरों से माफी मांगी। धीरे धीरे सभी जानवरों ने उसे माफ कर दिया और वह सबके साथ खुशी खुशी रहने लगा।